एक बड़े खुले जंगल में एक कुत्ता और एक बूढ़ा हाथी सबसे अच्छे दोस्त बन गए। उन्होंने सब कुछ एक साथ किया, कभी एक दूसरे का साथ नहीं छोड़ा। वे घास में खेलते थे, नदी में छींटे मारते थे और हर रात एक ही पेड़ के नीचे सोते थे। उनकी दोस्ती मजबूत, प्यार और खुशियों से भरी थी। एक दिन हाथी कमजोर हो गया। वह धीरे धीरे चला, हिलने डुलने के लिए संघर्ष कर रहा था। फिर वह गिर गया। जमीन हिल गई और कुत्ता डरकर उसकी ओर भागा। कुत्ते ने उसे कुहनी मारकर जगाने की कोशिश की, लेकिन हाथी आखिरी सांस ले चुका था। दिल टूट गया। कुत्ता उसके पास लेटा रहा और जाने से इनकार कर रहा था। सच्ची दोस्ती कभी खत्म नहीं होती, अलविदा के बाद भी नहीं। आपको अभी भी वीडियो पसंद नहीं आया? अगर आप बेचारे हाथी से प्यार करते हैं तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करके बताएं कि आपका पसंदीदा जानवर कौन सा है।